Hi, you are always in full control of your thoughts, feelings and choices. Remember that. Today is 15th of May 2022. Let us have a quick discussion of all these important topics. Rapid GK, quiz number 18K, answers hain. The first Indian to hold office as Governor General of Independent India, the answer is C. Rajgopalachari Saab. Who was the Prime Minister of England when India attained independence? The answer is Mr. Clement Attlee. 1947 mein jo formula bana tha transfer of sovereignty to India, uska naam hai Mountbatten Plan. Dr. B. R. Ambedkar saab first Law Minister of India the. First Prime Minister of India appoint kiya tha Governor General ne. Aaj ki sawal hai, which one of the following rivers has the highest replenishable groundwater resource in the country? Groundwater sabse zyada kis river ke paas hoga? In India, which type of forest among the following occupies the largest area? Which type of forest largest area? Ecotone kya hota hai in char options mein se? If a tropical rainforest is removed, it does not regenerate quickly as compared to a tropical deciduous forest. Iska reason kya hai? A, B, C and D. Which one of the following is also known as top slip? Kaun sa national park ya sanctuary top slip kehlata hai? So these are 5 questions for today. Aaj ki vocabulary hai posit. Iska matlab hota hai prastut karna. Assume as a fact, put forward as a basis of argument. Castigated ka matlab hota hai alochna, reprimand severely. Exasperate matlab pareshan karna, irritate and frustrate intensely. Veneration ka matlab hota hai upasna, the feeling, a feeling or act of great respect, admiration or devotion. Sumptuous meal hai, splendid and expensive looking. So these are vocabulary words for today. If you come across any other important word, write down that word along with its meaning in the comment section down below. Ye CSET ka reading comprehension ka paragraph hai. Try to read this paragraph and answer this question. CSET के ही ये दो सवाल हैं, try to solve these two questions. CSET में कुछ extraordinary आपको नहीं करना है, 32 videos का एक playlist है CSET का, go watch all the videos, binge and इसके बाद मैं 2021 का भी full length test अभी cover करवाऊंगा, just follow that full length test और basic थोड़ा सा practice, 66 plus marks में बिल्कुल difficulty नहीं आएगी, you should not be worried about this paper number 2, GS paper 1 में आपका ज़्यादा focus, attention and time and energy divert करने की ज़रूरत होनी चाहिए, okay, so this is CSET. Now let us come to the Hindu newspaper. So this is 15th of May, Sunday. Sunday ka newspaper bahut enriched hota hai, isko miss nahi karna chahiye. Science and technology bhi aata hai aur isme FAQ section bahut acha aata hai jo aaj hum dekhenge. Back to the drawing board on role of chief of defense staff. Back to the drawing board matlab wapas usko replan karne ki baat hai, wapas decide karne ki baat hai ki CDS ka post mein kya powers hona chahiye, kya duties hona chahiye, mandate kya hona chahiye, like that. Center reassess kar raha hai is post ko, chief of defense staff and military affairs department ko. So general Bipin Rawat first CDS the. अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट के कारण जो CDS का पोस्ट वैकेंट हुआ है उसको वापस फिल करने की बात है, बट अब साथ ही ये भी बात चल रही है कि ये जो पोस्ट है CDS की, मिलिट्री अफेयर्स डिपार्टमेंट है, इसमें भी वापस हम नेसेसरी रिफॉर्म्स और चेंजेस करें. सो द यूनियन गवर्नमेंट इज रीअसेसिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ द पोस्ट ऑफ चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ एंड डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स, ताकि जो ओवरलैप हो गया था सिस्टम में, स्ट्रीमलाइन कैसे किया जाए प्रोसेसेस को. डिले जो हो रहा है अपॉइंटमेंट में वो इसलिए हो रहा है कि मीनवाइल जो CDS और DMA है इसमें भी ओवरहॉल करने की रिक्वायरमेंट नज़र आ रही है. तो अभी न्यू CDS अपॉइंट नहीं हुए हैं, उसके साथ साथ न्यू CDS के साथ साथ ये जो दो पोस्ट है CDS और दूसरा ये जो डिपार्टमेंट है इसमें भी रीअसेसमेंट किया जा रहा है. There is a dichotomy at various ends that needs to be streamlined. Options bhi dekhe ja rahe hain. Currently, the downside of appointing a CDS is more than that of not having one. Downside of appointing a CDS is more than that of not having one. So, this is the primary reason itne months ho gaye hain but CDS ki post abhi bhi vacant hai.
दिसंबर 2019 में गवर्नमेंट ने अप्रूव किया था क्रिएशन ऑफ द पोस्ट ऑफ CDS. ये जो CDS की पोस्ट थी, इट वॉज अज्यूम दिस वुड ऑल्सो फंक्शन एज प्रिंसिपल मिलिट्री एडवाइजर टू द डिफेंस मिनिस्टर. जब इससे पहले वॉर हुए हमारे 1965, 1971, 1999 कारगिल रिव्यू कमेटी बनी थी और उसने स्पेशली ये बोला था कोऑर्डिनेशन ज़रूरी है ट्राई सर्विसेज में. और अभी यूक्रेन क्राइसिस में जो हमने देखा, वॉरफेयर का नेचर चेंज हो गया है. स्विफ्ट वॉरफेयर का टाइम है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन वॉरफेयर का टाइम है, एंड कोऑर्डिनेशन का टाइम है बिटवीन अमंग द 3 फोर्सेज, चाहे वो नेवी हो, एयरफोर्स हो या फिर आर्मी हो. इस पूरे बैकड्रॉप में इस पूरी पोस्ट को अभी रिविजिट करने की बात है. 2019 में ये बनाई थी पोस्ट, तो CDS का पोस्ट बना जो प्रिंसिपल मिलिट्री एडवाइज़र होगा डिफेंस मिनिस्टर का, और ये परमानेंट चेयरमैन होगा चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी. अभी COSC कौन होता है? जो सीनियर होता था आर्मी, एयरफोर्स, नेवी में, सीनियर मोस्ट होता था जो चीफ, वो COSC हेड बन जाता था. बट अब परमानेंट बना दिया गया था CDS को. इसके अलावा DMA क्रिएट हुआ था, ये फिफ्थ डिपार्टमेंट था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का विद द CDS फंक्शनिंग एज इट्स सेक्रेटरी. तो ये सारे चेंजेस हुए थे 2019 में. बट अब देखा गया कि जो CDS का अभी अनटाइमली पोस्ट वैकेंट हुआ, इस बैकड्रॉप में इस पोस्ट को और इस डिपार्टमेंट को भी हम रिजिक कर सकते हैं. द ब्रॉड मैंडेट गिवन टू द CDS इंक्लूड्स ब्रिंगिंग अबाउट जॉइंटनेस, दिस इज़ द कीवर्ड, जॉइंटनेस लॉजिस्टिक्स में, ट्रांसपोर्ट में, ट्रेनिंग में, सपोर्ट सर्विसेज में, कम्युनिकेशन में, रिपेयर्स में, मेंटेनेंस में ऑफ द 3 सर्विसेज. ये बहुत बड़ी गलत फहमी होती है कि फौज का मतलब बस बंदूक ले जाके ऐसे लड़ाई करना है. नो, ऑपरेशंस, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्ट, ट्रेनिंग, सपोर्ट सर्विसेज, कम्युनिकेशन, रिपेयर्स, मेंटेनेंस, ये सब चीज़ें बैकग्राउंड वर्क होता है, तब जाके इन्फेंट्री या जो सोल्जर ऑपरेशन में जा रहा है वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर पाता है. तो दीज थिंग्स आर ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. तो CDS का काम था इन सब चीज़ों में जॉइंटनेस लाना, डुप्लीकेशन जो है उसको दूर करना, कॉस्ट इफेक्टिव बनाना, लीन बनाना आर्मी के एंटायर ऑपरेशंस को. तो ये CDS था. अभी CDS की पोस्ट वैकेंट है और इस पोस्ट को और डिपार्टमेंट को भी वापस रिविजिट किया जा रहा है ड्राइंग बोर्ड में. ऑल राइट, अब जो नेक्स्ट है, दिस इज़ द फ्रंट पेज ऑफ द हिंदू. देन नेक्स्ट इज़ लुक एट दिस ब्यूटिफुल पिक्चर, फूड फॉर थॉट. वैसे फूड फॉर थॉट का क्या मतलब होता है? टेल, फूड फॉर थॉट हम बोलते हैं तो वॉट डज दैट मीन, फूड फॉर थॉट. Idiom. Day after massive Mundaka fire, rescue operation still underway. This is a very painful, unfortunate. यहाँ पे fire accident हुआ Mundaka में. ये again फिर बताता है कि हम safety norms जो होने चाहिए fire related, वहाँ compromise क्यों करते हैं. Fire extinguisher का हुआ, primary जो safety exit होना चाहिए, emergency exit होना चाहिए, basic time to time mock drills होना चाहिए, buildings हैं जो इतनी congested हैं वहाँ अगर fire हुआ तो इन सब जो possibilities हैं इसके लिए we should be well prepared. Disaster एक चीज़ होता है और hazard दूसरी चीज़ होता है. दोनों में difference बताइए. Disaster is one thing, hazard is another thing. तो हम आइडेंटिफाई क्यों नहीं कर पा रहे हैं डिजास्टर मिटिगेशन और डिजास्टर प्रिवेंशन को? सो दिस इज़ अ बिग क्वेश्चन. गवर्नमेंट टू मैंडेट ड्रॉप ऑफ डिस्प्ले फॉर ड्राइवर्स. अक्सर ऐसा होता है कैब बुक किया है, फिर ड्राइवर को लगता है कि इस डेस्टिनेशन में मुझे नहीं जाना है, वो कैंसिल कर देता है. तो ये पहले से ही क्लियर होना चाहिए ताकि ड्राइवर को भी इनकन्वीनियंस नहीं हो और पैसेंजर को भी इनकन्वीनियंस नहीं हो कि पिकअप पॉइंट और डेस्टिनेशन पॉइंट दोनों यहाँ पर ड्रॉप ऑफ डिस्प्ले होना चाहिए. Then this is project to make Delhi roads disabled friendly. ये बहुत ज़रूरी है कि roads disabled friendly हो, independence हो यहाँ पर movement में. This is very much required. Delay नहीं होना चाहिए. Then covering up, temperature बहुत ज़्यादा हो रहा है. Then this is heat wave. Intouch asks government to halt construction around Jagannath temple in Puri. Intouch, what is Intouch? The Indian National Trust for Art and Cultural Heritage. तो जगन्नाथपुरी बहुत इंपॉर्टेंट टेम्पल है, आर्किटेक्चरल, दिस इज़ मार्वल, आर्किटेक्चरल मार्वल. ये किस टाइप का टेम्पल है? टेम्पल इन द सेंस ये नगाड़ा है या फिर वेसर है या फिर द्रविड़न है, किस टाइप का टेम्पल आर्किटेक्चर है? आंसर, तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो यहाँ कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होती है तो टेम्पल का जो आर्किटेक्चर है उसकी सैंक्टिटी में कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है. सो दैट इज़ वाई यहाँ पर बोला है हॉल्ट करे कंस्ट्रक्शन. ओके, सो दिस इज़ द आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया.
Then this is next page. A sunny leaves bitter taste for Andhra Pradesh salt farmer. Salt जो होता है ना, नमक, समुद्र का पानी, नमक. तो जो salt होता है ना, उसके ऐसे ये बनाते हैं, वाटर जो कलेक्ट करते हैं और उसको ड्राई होने देते हैं. फिर जब वाटर ड्राई हो जाता है तो सॉल्ट इज़ रिमेनिंग और उसको फिर ये कलेक्ट करके सॉल्ट इसी तरीके से बनाया जाता है. समुद्र से भी होता है और देन फिर कुछ लेक्स भी हैं जैसे सांभर की लेक एट्सेट्रा. तो यहाँ क्या प्रॉब्लम हुआ, ये असनी हुआ, अनटाइमली दिस साइक्लोन आया, पानी आ गया बहुत ज़्यादा, तो ये जो वाटर और इन्होंने स्टोर कर रखा था ये डाइल्यूट हो गया. तो ये जो सॉल्ट पैन बनाए थे, washes of produces from pans near Kothapatnam. So this is the problem. इसलिए production hit हो गया है salt production. Dandi Yatra is very very important. Sheikh Mohammed named UAE president. तो rise of prince है Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. आप अब नए UAE के president हैं. Rulers हैं 7 sheikhdom का of the UAE. सी UAE भी क्या है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स. तो दिस इज़ नॉट वन, देर आर 7 शेकडम्स. सो दैट इज़ वाई यहाँ पे दी लगता है, जैसे द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. 50 स्टेट्स ने अग्रीमेंट करके इधर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बनाया, 7 शेकडम्स ने अग्रीमेंट करके बनाया द यूनाइटेड अरब एमिरेट्स. सो दैट इज़ वाई दी लगा हुआ है. ऐसे दी यूनाइटेड किंगडम भी होता है, इसमें कौन कौन सी किंगडम्स है, आंसर द यूनाइटेड किंगडम. सो ये जो शेकडम है, ये 7 शेकडम्स हैं. लेट अस सी देयर नेम. सी ये है पर्शियन गल्फ और यहाँ पर सऊदी अरेबिया है, दिस इज़ कतर और यहाँ कहीं बहरीन है. अब ये सऊदी है और ये जो एरिया आपको दिख रहा है, दिस इज़ कॉल्ड यूनाइटेड अरब एमिरेट्स. दिस इज़ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स. 7 एमिरेट्स हैं यहाँ पे. ये अबू धाबी है, ये अबू धाबी है, ये दुबई है, दुबई सिटी इज़ ऑल्सो वेरी पॉपुलर. देन दिस इज़ फुजायरा, then this is Ras Al Khaimah, then Al Kaiwan, this is Ajman और ये Sharjah. क्रिकेट मैच होते थे ना, यहाँ होते थे Sharjah. सो ये जो हैं 7 शेकडम्स हैं, 7 शेकडम्स हैं और ये कलेक्टिवली मिलके बनाते हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स. UAE इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्री है, बिकॉज UAE के साथ अभी अग्रीमेंट्स भी हुए हमारे ट्रेड रिलेटेड. UAE इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कंट्री. UAE के पास एनर्जी है बहुत ज़्यादा, ऑयल दिस रिजर्व्स हैं, सो दैट इज़ वाई UAE इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो अभी पहले जो यहाँ के प्रेसिडेंट थे वो सफरिंग फ्रॉम सम इलनेस, स्ट्रोक 2014. तो अब ये नए प्रिंस हैं शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहायन. तो शेख मोहम्मद हैड बीन सर्विंग एज UAE's de facto president सिंस 2014. स्ट्रोक सॉ शेख खलीफा डिसअपियर फ्रॉम पब्लिक व्यू. तो UAE यहाँ की कैपिटल है. UAE कमांड्स टेंस ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन वेल्थ फंड्स फ्रॉम इट्स ऑयल एंड गैस डिपॉजिट्स. ये जितने भी अरब कंट्रीज हैं ना, बहुत पैसा है इनके पास और ये जो वेल्थ फंड है इनका, अक्सर ये इन्वेस्टमेंट करने की डेस्टिनेशन ढूंढते हैं. तो इंडिया इसके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है. सो दैट इज़ वाई सऊदी ने भी कहा था, उनका जो सोवरेन वेल्थ फंड है, सिमिलरली UAE भी है, दे आर लुकिंग टू इन्वेस्ट लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ मनी इन इंडिया, विच इज़ अ वेरी गुड थिंग फॉर अस. सो इसलिए ये UAE एंड ऑल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. प्लस हमारे यहाँ से बहुत सारे वर्कर्स भी UAE में जाते हैं. UAE की जो कैपिटल है दुबई भी है, UAE खुद को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश कर रहा है, बिकॉज ये ऑयल और गैस डिपॉजिट्स है ना, इसका फ्यूचर अब बहुत ज़्यादा बचा नहीं है. तो फॉसिल फ्यूल से ट्रांजिशन करने की सोच रहा है दुबई, कि एक वो इंटरनेशनल दिस सिटी बन जाए, इंटरनेशनल सिटी, इंटरनेशनल प्लेसेस बन जाए, फ्रॉम लाइक टूरिज्म टू लाइक दिस फाइनेंस, ऐसे करके डाइवर्सिफाई करने की कोशिश कर रहा है UAE. सो दिस इज़ ऑल्सो वन थिंग. प्लस प्रैक्टिकलिटी भी UAE में बहुत आ गई है. पहले UAE अरब कंट्रीज़ और इसराइल में बिल्कुल नहीं बनती थी, बट अब देखो दोनों में फ्रेंडशिप बहुत हो गई है, इसराइल में और दिस UAE में. सो दिस इज़ ऑल्सो वन थिंग. तो ये वेस्ट का अलाय भी है, US की प्रेजेंस भी यहाँ पे बहुत होती है. देन सी 3,500 US ट्रूप रहती है अबू धाबी में. इसके अलावा यहाँ पे ड्रोन्स, फाइटर जेट्स, ये सब यहाँ पर हैं. USA के वेस्टर्न प्रेजेंस यहाँ पर है. प्लस US की जो नेवी है वो भी बिजिएस्ट पोर्ट ऑफ कॉल अब्रॉड दिस दुबई है. फ्रांस और साउथ कोरिया भी यहाँ पर मिलिट्री प्रेजेंस रखते हैं. तो दुबई इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर वेस्टर्न वर्ल्ड्स एज वेल. सो दिस इज़ देयर. रशिया पुल्स बैक फ्रॉम खारकीव. देन दिस इज़ कमिटेड टू एशियन फॉर जनरेशंस
यूएसएनए का कमिटेड है यूएस की पॉलिसीज, सिविलियन फ्ली फाइटिंग इन पंजशीर वैली, प्रीलिम्स में आया था ना, अक्सर ऐसे मैच द फॉलोइंग आ जाते हैं, तीन चार ऑप्शंस दिए हुए हैं प्लेसेस इन न्यूज़ और उसको मैच करना है आपको दिस चार ऑप्शन में, पंजशीर वैली। ये अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, फर्स्ट स्टेप इन ट्रीटिंग सम न्यूरो डीजनरेटिव डिसऑर्डर, तो अगेन एक फाइंडिंग हुआ है, प्रोटीन है जो डिसॉल्व कर सकता है एग्रीगेट्स इन द न्यूरॉन, न्यूरॉन्स होते हैं ना ये ही कम्युनिकेशन करते हैं पूरी बॉडी में न्यूरॉन्स, सो अगर न्यूरो डीजनरेटिव डिसऑर्डर है तो साइंस, मेडिकल साइंस प्रोग्रेस कर रही है, वो उसको ट्रीटमेंट का देख रहे हैं। ये आरएनए वर्ड है, आरएनए वर्ड तो आरएनए मॉलिक्यूल्स हैं, ये भी शॉर्ट चेन्स हैं अमीनो एसिड टुगेदर लिंक कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्स आरएनए प्रोटीन कैसे हम बनाए ऐसा करके यहाँ पे एक स्टडी हुआ है, केमिस्ट्री ऑफ लाइफ दैट वी नो टुडे। आरएनए, आरएनए होता है और एक होता है डीएनए, आरएनए एंड डीएनए, दिस इज आरएनए वर्ड। दिस इज मेल बायस, तो यहाँ पे भी बायस है, जो पैरासिटिक वर्म्स वगैरह फाइंड हो रहे हैं अक्सर, जो साइंटिस्ट कम्युनिटी है जैसे 3000 स्पीशीज डिस्कवर हुआ ज़्यादातर के मेल नेम रखे जा रहे हैं, तो दिस इज बायस। ये है स्कैरी सर्वाइवल, अब ये क्या है, बैट्स, बैट्स मैमल्स होते हैं, यस और नो आंसर, बैट्स मैमल्स होते हैं क्या, तो ये जो बैट्स हैं, बैट्स क्या करते हैं, ये एक आवाज़ निकालते हैं, इमिटेट करते हैं साउंड ऑफ बजिंग हॉर्नेट्स, ताकि जो आउल्स हैं वो डर के भाग जाए, तो इस तरीके की मिमिक्री करते हैं अक्सर एनिमल्स भी, वाइल्ड में ऐसा देखने को मिलता है, जैसे टाइगर भी आता है ना तो सर्टेन बर्ड्स हैं वो मिमिक करने लग जाती है, नॉइज़ कॉल देती है कि टाइगर इज़ कमिंग, सर्टेन जो बर्ड्स हैं वो लाइक ह्यूमन वॉइस में बात करती हैं इस तरीके से, अलग एनिमल्स दूसरे एनिमल्स को वार्ड ऑफ करने के लिए, तो दिस इज़ स्कैरी सर्वाइवल। देन वाटर ऑन मार्स, तो अभी एक और फाइंडिंग हो रहा है, मार्स में हम वाटर ढूंढने की बात कर रहे हैं, ओके, सो दिस इज़ देयर एंड दिस इज़ बायो मटेरियल फ्रॉम फंगल एक्सट्रैक्ट हेल्प्स हील वुंड्स, तो जो घाव लग जाते हैं हमें वो अपने आप हील भी होते हैं विद द हेल्प ऑफ सर्टन फंगल, दिस मटेरियल डिराइव्ड है पुल्लुआन, दिस इज़ ऑलरेडी फूड एंड कॉस्मेटिक्स में यूज़ होता है, इट इज़ अ काइंड ऑफ जेल, हाइड्रोजन बेस्ड जेल, तो इससे क्या होता है, हीलिंग क्विक हो जाती है। अब इस चीज़ की कहाँ यूटिलिटी हो जाएगी, फौज में, मिलिट्री में, क्विक हीलिंग चाहिए हमें, सर्वाइवल एट्सेट्रा, एक्सीडेंट्स वगैरह में, दिस कुड बी वेरी यूजफुल। ब्लड मार्कर है आइडेंटिफाइड फॉर बेबीज एट रिस्क ऑफ SIDS, सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम, ब्लड मार्कर, तो इससे हम वल्नरेबिलिटी चेक कर लेंगे बिफोर डेथ, अवॉइड की जा सकती है। देन कैन प्लांट्स ग्रो ओनली इन सॉइल फ्रॉम अर्थ, नो, एक एक्सपेरिमेंट हुआ मून का जो है उसकी सॉइल से भी प्लांट्स ने ग्रोथ किया, बट वो ग्रोथ काफ़ी डिफरेंट थी, फिजिकल साइंस बहुत डिफरेंट है वहाँ पे। और ये है द ब्लड ग्रुप्स ऑफ ह्यूमन एंड प्राइमेट्स, अब सी ये क्या है, ये है चिंपैंजी, गोरिल्ला, ओरंगोटान, एंड इनका जो ब्लड ग्रुप है वो काफ़ी मिलता जुलता है हमारे से, हम भी एक टाइम था ऐसे ही कुछ थे, ABABO जस्ट लाइक ह्यूमन्स, तो बहुत सिमिलैरिटी है यहाँ पे। अब यहाँ एक बात आता है, जैसे ए ब्लड ग्रुप है, बी है, ओ है, ए बी है, तो ब्लड ग्रुप इंडिया में जैसे 23% ए, 34% बी, 35% ओ और 8% ए बी रेस्पेक्टिवली, नॉर्मली ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन माना गया है। एक्चुअली ये जो ब्लड ग्रुप्स होता है ना ये डिटरमाइन होता है बाय द प्रेजेंस ऑफ एंटीजन्स क्या होते हैं, ये मॉलिक्यूल्स होते हैं जो ट्रिगर करते हैं इम्यून रेस्पॉन्स, जैसे हमारी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल आ गया, फॉरेन सब्सटेंस आ गया, तो हमारा एक इम्यून सिस्टम है, एंटीवायरस है हमारा बॉडी के अंदर इनबिल्ट इम्यूनिटी, वो इम्यूनिटी उस फॉरेन सब्सटेंस को वार्ड ऑफ करती है, उसको किल करती है, तो ये जो सर्टेन एंटीजेंट्स होते हैं बॉडी में ये मॉलिक्यूल्स होते हैं जो ट्रिगर करते हैं हमारा इम्यून रेस्पॉन्स, तो इसके हिसाब से हमारा ब्लड ग्रुप का टाइप डिसाइड होता है, ए बी है, ए है, बी है, लाइक दैट, तो जो फॉरेन टू द बॉडी होगा रिसिपियंट में तो अकॉर्डिंगली बॉडी उसको फाइट करेगी। ब्लड बैंक्स भी होते हैं, ब्लड गैदर किया जाता है अक्सर, डोनेशन फ्रॉम ब्लड डोनर्स इज सेव्ड एंड प्रिजर्व फॉर लेटर यूज इन ब्लड ट्रांसफ्यूजन, दिस इज़ अ वेरी हेल्दी हैबिट, हेल्दी प्रैक्टिस है, ब्लड बैंक्स में ब्लड डोनेशन से कोई लॉस नहीं होता है बट किसी ज़रूरतमंद की लाइफ सेव हो सकती है, सो दिस इज़ ब्लड बैंक्स। तो ये जो नाम है एंटीजन के बेसिस में ए बी बी लाइक दिस ए बी, जो उन्होंने मार्कर दिए, ये वर्क किया था डॉक्टर कार्ल लैंडस्टीनर ने यूनिवर्सिटी ऑफ वियना इन ऑस्ट्रिया, तो उनका वर्क है, इन्होंने ब्लड सैंपल्स कलेक्ट किया बहुत सारे स्टाफ का और फिर उससे उन्होंने ये एंटीजन्स के हिसाब से क्लासिफिकेशन किया, ए बी एंड ओ टाइप्स, तीन एक्सेप्टेबल ब्लड सेल्स हैं।
आप बताओ, बस बाकी यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि जो एनिमल्स हैं चिंपैंजी गोरिल्ला, इनमें भी कुछ इसी टाइप का है, बिकॉज हमारा ओरिजिन भी प्राइमरली नियंडरथल थे, देन होमो सेपियंस बोले ह्यूमन इवोल्यूशन हुआ है लाइक दैट्स। जैसे देखो ये कीवर्ड कहाँ पे था, प्रिलिम्स में पूछा था ना, एनालिसिस ऑफ ब्लड ग्रुप मार्कर ऑफ सम नियंडरथल एंड डेनिसोवंस, डेनिसोवन 2019 या 20 का सवाल है, शोड द प्रेजेंस ऑफ ए बी ओ ग्रुप। सो द पॉइंट इज, इस तरीके से हमारा इवोल्यूशन हुआ। अब बताओ यूनिवर्सल डोनर किसे कहा जाता है और यूनिवर्सल रिसिपिएंट किसको कहा जा सकता है, किस ब्लड ग्रुप को। ओके, सो द ब्लड ग्रुप्स ऑफ ह्यूमंस एंड एनिमल्स। अब आज का एफएक्यू बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूरा पेज एक बार अच्छे से पढ़ना है, सारा एफएक्यू, दिस इज़ रियली रियली वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, सो लेट अस बिगिन। जो फर्स्ट है वो फर्स्ट एफएक्यू है कॉल ऑफ पोर्ट, कॉल ऑफ पोर्ट। ये मैंने नोट्स में भी लगा दिया है, आप नोट्स रिवाइज कर लेना, बाकी यहाँ जस्ट फोकस ऑन व्हाट आई एम टेलिंग हियर। इसको क्विकली हम एक बार रीड करते हैं। तो द पॉइंट इज, इंडिया का मैप देखते हैं तो नॉर्थ ईस्ट आता है, फिर एक चिकन कॉरिडोर यहाँ पे आ जाता है, नैरो पैसेज है। द प्रॉब्लम इज एक्सेसिबिलिटी, नॉर्थ ईस्ट को एक्सेस कैसे किया जाए, तो इसी पे बेस्ड है ये कॉल ऑफ पोर्ट। नॉर्थ ईस्ट को एक्सेस करना है तो क्यों ना बांग्लादेश की हेल्प से चित्तगोंग पोर्ट के थ्रू हम सप्लाईज चालू कर पाएँ। अगर बांग्लादेश चित्तगोंग पोर्ट में कोऑपरेट करे तो वाया चित्तगोंग पोर्ट हम दिस नॉर्थ ईस्ट का एक्सेस कर पाएंगे। ये आर्टिकल इस थीम पे बेस्ड है। तो बांग्लादेश प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना मैम है, ऑफर किया इंडिया द यूज़ ऑफ चित्तगोंग पोर्ट। हमारे फॉरेन अफेयर मिनिस्टर एस जयशंकर साहब ने भी बात की थी जब वो लास्ट मंथ ढाका गए थे, तो बांग्लादेश गवर्नमेंट ने इसको अलाउ किया है कि इससे बेनिफिट होगा चित्तगोंग पोर्ट के एक्सेस से, हम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स एस्पेशली असम एंड त्रिपुरा इजीली एक्सेस कर पाएंगे। दो दूसरे नॉर्थ स्टेट्स बॉर्डर करते हैं बांग्लादेश, मेघालय एंड मिजोरम, इनको भी बेनिफिट मिलेगा। तो मेघालय, मिजोरम, असम, त्रिपुरा, इन सब स्टेट्स को बेनिफिट मिल सकता है। अब पहले जब इंडिया यूनाइटेड था तो डिफ़िकल्टी तो नहीं थी, बट इंडिया का जब पार्टीशन हुआ तो ये जो बांग्लादेश है ये बन गया ईस्ट बंगाल, ईस्ट पाकिस्तान। पहले क्या था, जैसे ब्रह्मपुत्र बराक रिवर सिस्टम था, हम कॉन्टीन्यूस इंडिया था तो हम इजीली एक्सेस कर पाते थे, बट पार्टीशन के बाद ये सब चीज़ें स्टॉप हो गया। तो उससे क्या हुआ, टी, टिम्बर, कोल, ऑयल जो पहले रिवर्स के थ्रू या बिना बॉर्डर नहीं थी तो लोकल लेवल बॉर्डर से ट्रांसफ़र हो जाता था अनडिवाइडेड इंडिया में, वो डिफ़िकल्ट हो गया। वॉल्यूम ऑफ ट्रेड जो है वो डिप होने लग गया बिकॉज ट्रांसपोर्टेशन डिफ़िकल्ट हो गया, प्लस पाकिस्तान हॉस्टाइल था। फिर 1965 का वॉर हुआ, अब इसमें और डिफ़िकल्टी हो गई। फिर 1971, तो ये जो चिकन कॉरिडोर नैरो स्ट्रिप था ये बड़ा कॉस्टली प्रूव हो रहा था, हमें एक्सेस नहीं मिल रहा है हमें ईस्ट पाकिस्तान होने के कारण नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंडिया का। तो 1971 का वॉर होता है, 1971 के वॉर में पाकिस्तान डिफ़ीट होता है और ईस्ट पाकिस्तान बनता है बांग्लादेश। अब ऐसा माना गया था कि काफ़ी अच्छे रिलेशंस बांग्लादेश के साथ कंटिन्यू होंगे, शेख मुजीबुर रहमान एट्सेट्रा, बट फिर ऐसा टर्न ऑफ इवेंट्स होता है कि नॉर्मलसी नहीं आ पाती है। देन अब फिर से शेख हसीना गवर्नमेंट के टाइम पर फिर से यहाँ पे नॉर्मलसी की बात चल रही है। तो द पॉइंट इज़, कनेक्टिविटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, नॉर्थ ईस्ट में कनेक्टिविटी इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्लस एक्सट्रीमिस्ट या फिर मिलिटेंसी अगर होती है तो उसमें भी बांग्लादेश, जैसे म्यांमार का सपोर्ट हमें चाहिए होता है, सिमिलरली बांग्लादेश इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट टू कर्टेल दिस मिलिटेंसी। अब यहाँ पर ज़रूरी है वाटरवेज, रोडवेज, रेल रोड, सबसे कनेक्टिविटी हो। जैसे एक बस सर्विस है अगरतला एंड कोलकाता वाया ढाका, मूवमेंट ऑफ कार्गो बार्जेस में ट्रायल रन्स हो रहे हैं इसके, सक्सेसफुली कंडक्टेड। द आइडिया इज़ कनेक्टिविटी, प्लस बॉर्डर्स में, बॉर्डर एरियाज जो होते हैं वहाँ पे पीस होना ज़रूरी है। सो दैट इज़ वाई हमने लैंड बाउंड्री अग्रीमेंट भी किया था 2015 में, एक्सचेंज ऑफ एनक्लेव्स। तो अभी बांग्लादेश ने जो ऑफर किया है, एक्ट ईस्ट पॉलिसी है इंडिया का, हम नॉर्थ ईस्ट में भी बहुत फोकस कर रहे हैं। 30 स्टेट्स हैं जैसे असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, ये 1879 किलोमीटर बॉर्डर शेयर करते हैं बांग्लादेश से। रेलवेज एंड वाटरवेज अगर बेटर होगा तो इन स्टेट का ट्रांसपोर्टेशन एक्सेस इजी हो जाएगा, लाइक प्री पार्टीशन। तो चित्तगोंग पोर्ट इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कन्वीनियंट है, इस पे हम फोकस कर रहे हैं। ओके, बाकी रेल रूट्स भी हम बढ़ाने की बात कर रहे हैं। नाउ डिफंक्ट लेखापानी स्टेशन नियर अरुणाचल असम बॉर्डर तक हम पहुँचने की बात कर रहे हैं चित्तगोंग से। सो दिस इज़ रियली रियली गुड एक्सेसिबिलिटी। अब ऑन ग्राउंड क्या एक्शन लें मेनलैंड से कनेक्ट करने के लिए, तो इंडिया इस पे पहले भी काफ़ी काम कर रहा है। जैसे 2021 में एक मैत्री सेतु आया था,
एक ब्रिज बिल्ट हुआ था फैनी रिवर पे, तो इससे साबरूम इन सदर्न त्रिपुरा और चित्तगोंग पोर्ट की डिस्टेंस केवल 111 किलोमीटर हो जाती है। वंडरफुल चित्तगोंग पोर्ट की, तो इससे कितना इजी हो जाएगा त्रिपुरा का एक्सेस। प्लस मल्टी मॉडल ट्रांजिट हब बनाने की बात है साबरूम में, रोड एंड रेल कनेक्टिविटी की बात है, चित्तगोंग पोर्ट कुछ ही घंटे में एक्सेस हो पाएगा फ्रॉम त्रिपुरा, विच इज़ रियली रियली गुड। रोड कनेक्टिविटी भी है मेघालय के डॉकी में, देन असम के सुतर कांडी में एंड त्रिपुरा के अखौरा में। ये रोड और रेल कनेक्टिविटी भी अगेन काफ़ी यूजफुल है। देन मिजोरम जो है वो ब्रिजेज है लाइक दिस क्वाथंग तिपुई रिवर, कर्णफुली जिसे बांग्लादेश में बोलते हैं, तो मिजोरम की भी कनेक्टिविटी हो जाएगी चित्तगोंग पोर्ट से। द होल आइडिया इज़ कि अगर चित्तगोंग पोर्ट से कनेक्टिविटी मिलती है तो नॉर्थ ईस्ट का एक्सेस ईजी हो जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन गुड्स एट्सेट्रा, प्लस फास्टर ट्रांसपोर्टेशन होगा यहाँ पे। तो प्रोटोकॉल्स भी हैं यहाँ पे, त्रिपुरा गोमती रिवर से पहुँच जाए, असम के करीमगंज से वाया दिस कुशाइरा रिवर, ये सब इम्पॉर्टेंट है, इसको पूरा सेव करना है ये आर्टिकल, दिस आर्टिकल इज़ इम्पॉर्टेंट कॉल ऑफ पोर्ट। सेकेंड आर्टिकल है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आज सारे आर्टिकल क्लासिक दिस कलेक्शन आर्टिकल है। वाई आर इंडियाज फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व फॉलिंग, कुछ दिन पहले हम बड़े खुश हो रहे थे हमारा 600 बिलियन से ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व था, बट अब देखो वो डिक्लाइन होता जा रहा है। क्यों? इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, रूपी भी जैसे 77.63 का हो गया, ये और डिक्लाइन हो सकता है। तो द पॉइंट इज FY29 तक सी 94 रुपी टू अ डॉलर भी हो सकता है फाइनेंशियल ईयर 29 तक, सो लेट अस सी अभी स्पेक्यूलेशन नहीं करते। बट देखो सितंबर में 642 बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व था और अभी ये हो गया है 595.54 बिलियन डॉलर। वाई ये जो डॉलर हुआ है ना, इसके बहुत सारे स्टेप्स भी हैं। एक तो फॉरेक्स रिजर्व जो प्राइमरली होता है RBI उसको टेक कंट्रोल करता है, RBI उसको पूरा लुक आफ्टर करता है फॉरेक्स रिजर्व को। तो RBI ने अभी जैसे देखा रुपी का वैल्यू फॉल हुआ, अब RBI का मैंडेट ये होता है कि वो जो फॉल हुआ ना वो एकदम जर्क नहीं लगे, RBI उसको कुशन करने की कोशिश करता है। तो जब रुपी का फॉल हो रहा है इसका मतलब एक्सेस रुपी है, रुपी की इतनी डिमांड हो नहीं रही तो रुपी फॉल हो गया। डॉलर का राइज हो रहा है मतलब डॉलर का शॉर्टेज है और डॉलर की डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है। आज की डेट में वर्ल्ड में डॉलर की डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है बिकॉज ऑफ अनसर्टेनिटी, डॉलर स्ट्रांग होता है तो रुपी अपने आप वीक होने लग जाता है, दिस इज़ द रीज़न। तो जो हमारा फॉरेक्स रिजर्व है इसमें यूरो भी होता है, अब यूरो भी डेप्रिशिएट होगा अगेंस्ट द डॉलर तो हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व है उसका वैल्यू भी कम हो जाएगा। ऐसे डिफरेंट करेंसीज़ भी उनका वैल्यू डेप्रिशिएट हुआ है विद रेस्पेक्ट टू डॉलर्स। अब दूसरी बात ये होती है पॉलिसी की, तो रिज़र्व बैंक हमेशा यही करता है वो कुशन करने की कोशिश करता है कि जो वॉलेटिलिटी है ना वो मतलब स्मूदन हो जाए, जैसे ऐसे ऐसे हो रहा है स्मूदन फॉल दिस, RBI विल ट्राई कि एक स्मूद फॉल हो, ऐसा जर्क्स नहीं लगे वहाँ पे। तो इसके लिए RBI अपने जो डॉलर्स हैं वो भी पंप करने लग जाता है ताकि डॉलर की जो स्कार्सिटी है वो ओवरकम हो पाए, पैनिक नहीं हो मार्केट में, पैनिक नहीं हो। तो इसके लिए ओपन मार्केट में एक्सचेंज फॉर रुपी करता है डॉलर के लिए, डिमांड रुपी की अगर हो रही है तो RBI का काम है कुशन करना। RBI सेव नहीं करता है रुपी को, वो बस कुशन करता है जो भी चेंजेस हैं, स्मूदन कर देता है उसे। अब रुपी की वैल्यू में क्या देखें, तो देखो रुपी की जो वैल्यू है ना सब चीज़ होता है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में, डिमांड कितनी है। अगर रुपी की बहुत डिमांड आने लग जाए तो रुपी इंक्रीज़ होने लग जाएगा, रुपी की डिमांड नहीं आएगी तो रुपी डिक्रीज़ होने लग जाएगा, सेम इज़ विद डॉलर। सो इफ देर इज़ हाई डिमांड टू इम्पोर्ट ऑयल इट कैन लीड टू एन इंक्रीज इन द सप्लाई ऑफ रुपी, बिकॉज ऑयल हम इम्पोर्ट करते हैं तो हमें रुपी में से सप्लाई करना पड़ेगा फॉरेक्स मार्केट, तो इससे रुपी की वैल्यू क्या होगी, ड्रॉप होगी। और वही किसी इंडियन मार्केट की वैल्यू, जैसे हम IT सर्विसेज हैं उसकी बहुत डिमांड होने लग जाएगी तो रुपी से स्ट्रेंथन होगा। तो इट इज़ ऑल अबाउट डिमांड एंड सप्लाई। There is great enthusiasm among foreign investor to invest in India. सब इंडिया की तरफ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो खूब सारे डॉलर आ रहे हैं मतलब डॉलर ईजिली मिल रहा है, रुपी अब स्ट्रांग होने लग जाएगा। बट अभी हाल की डेट में तो फ्लाइट ऑफ कैपिटल हो रहा है तो दिस इज़ ऑल्सो नॉट वर्किंग आउट। अब क्या होता है, रुपी का वैल्यू इसीलिए इन सब रीजन्स के कारण 77 हो गया और दिस इज़ एक्सपेक्टेड कि ये 79 तक भी 90 भी टच कर सकता है। अब बात आती है व्हाट कॉजिंग द रुपी टू लूज वैल्यू अगेंस्ट द डॉलर। सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो है और सबसे बड़ा जो मेन पॉइंट है वो है US फेडरल रिजर्व।
अभी तक ये इजी मनी पॉलिसी रख रहा था, अब इसने रिवर्स कर दिया स्टांस, अब रेट्स यूएस में बढ़ रही है, तो यूएस का जो पैसा इंडिया में आ रहा था अब वो आना बंद हो रहा है, कट शॉर्ट हो रहा है, तो इससे फ्लाइट ऑफ दिस कैपिटल होने लग गया फ्रॉम इंडिया टू दिस अब्रॉड, जो डॉलर है वो फ्लाइट हो रहा है, फ्लाई हो रहा है अब सब, बिकॉज इन्वेस्टर्स को जहाँ बेटर बेनिफिट मिलता है, रिटर्न्स मिलता है, वो वहाँ पैसा लगाते हैं, तो ये पैसा अभी वापस फ्लाई हो रहा है टूवर्ड्स दिस अब्रॉड, तो इससे क्या हो रहा है, डॉलर का शॉर्टेज हो रहा है, तो डॉलर स्ट्रांग बनता जा रहा है, प्लस इंडिया का करंट अकाउंट डेफिसिट भी है, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में हम बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, हम इम्पोर्ट कम करते हैं, इम्पोर्ट ज़्यादा करते हैं, एक्सपोर्ट कम करते हैं, तो देखो 3% ऑफ GDP से ज़्यादा हो रहा है 10-year हाई करंट अकाउंट डेफिसिट, बिकॉज वी आर इम्पोर्टिंग अ लॉट, एक्सपोर्टिंग लेस, सो इन सब चीज़ों के कारण रुपी इतना स्ट्रांग करेंसी नहीं बन पाता है, प्लस यूएस की जो पॉलिसीज़ हैं, फिस्कल टैपरिंग हो रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो यूएस का है, फेडरल रिजर्व, वो पॉलिसी से वहाँ अब पैसा यूएस की तरफ शिफ्ट हो रहा है, तो डिफरेंट जो इमर्जिंग मार्केट है ऑल ओवर द वर्ल्ड, वहाँ से फ्लाइट ऑफ कैपिटल देखने को नज़र आ रहा है, प्लस एक बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है इन्फ्लेशन, हायर इन्फ्लेशन है, इसका मतलब है हाई लिक्विडिटी है, मतलब रुपी बहुत ज़्यादा पंप किया जा रहा है मार्केट में, विच शुड बी स्टॉप्ड, सो दैट इज़ वाई अब RBI भी दिस अकोमोडेटिव पॉलिसी से दूर हो रही है, अब आने वाले टाइम पे क्या होगा, आने वाले टाइम पे ये होगा, इन्फ्लेशन टेम करना सबसे बड़ा हेडेक होगा, रुपी और डिप्रिशिएट होने वाला है, प्लस एक और चीज़ है कि अब US का जो फेडरल रिजर्व टाइटनिंग करेगा, तो वर्ल्ड ओवर में जो ईजी लिक्विडिटी थी ये डिफ़िकल्ट होने वाली है, जो फंडिंग्स वगैरह इतना इजी मिल रही थी ना, अब नहीं मिलेगी, डिफ़िकल्टी होगी उसमें, तो ये जो स्टार्टअप्स वगैरह है ना, इनके लिए भी अब इजी फंडिंग नहीं आना है, स्टार्टअप वही सर्वाइव करेगा जिसके बेसिक्स फाउंडेशन स्ट्रांग है, सो इंटरेस्ट रेट भी राइज हो रहा है, ग्लोबल रिसेशन की भी बात है, टाइटर कंडीशंस भी हैं, तो दीज आर सर्टेन कंडीशन, अब ये इकोनॉमिक्स है, अब इकोनॉमिक्स में नोबडी नोज क्या होने वाला है, बट आइडिया ये है कि अभी हवा इस डायरेक्शन में चल रही है, दैट्स ऑल। अब यहाँ बात है पार्डन एंड रेमिशन हु ग्रांट्स देम, सी अभी बहुत न्यूज़ में चल रहा है कि गवर्नर को क्या पावर होना चाहिए पार्डन का, या फिर प्रेसिडेंट अलोन होना चाहिए, लाइक दैट। सबसे पहले तो हमारा कॉन्टेक्स्ट है जो एग्ज़ाम का, इसमें ट्रेडिशनल जो नॉलेज होती है ना, उससे ही सवाल आते हैं, एकदम आज ही की डेट में कोई लेटेस्ट करंट अफेयर आया ना, तो उससे क्वेश्चन फ्रेम नहीं होता है। ट्रेडिशनल नॉलेज क्या बोलती है, ये लक्ष्मीकांत है, लक्ष्मीकांत की बुक है प्रेसिडेंट एंड गवर्नर का पार्डनिंग पावर। ट्रेडिशनल नॉलेज बोलती है प्रेसिडेंट कैन पार्डन, रिप्राइव, रिस्पाइट, रेमिट, सस्पेंड और कम्यूट द पनिशमेंट और सेंटेंस ऑफ एनी पर्सन कॉन्विक्टेड ऑफ एनी ऑफेंस अगेंस्ट द सेंट्रल लॉ, सेंट्रल लॉ। गवर्नर कैन पार्डन, रिप्राइव, रिस्पाइट, रेमिट, सस्पेंड, कॉम्यूट द पनिशमेंट और सेंटेंस ऑफ एनी पर्सन कॉन्विक्टेड ऑफ एनी ऑफेंस अगेंस्ट द स्टेट लॉ, तो पहला डिफरेंस ये हुआ। He can pardon, reprieve, respite, remit, suspend or commute a death sentence. He is the only authority to pardon a death sentence. See, he is the only author. Pardon लिखा हुआ है, pardon मतलब scot free, pardon a death sentence. He cannot pardon a death sentence. Governor cannot pardon a death sentence, even if a state law prescribes for death sentence. Death sentence मतलब precedent. The power to grant pardon lies with the president and not the governor. बट द गवर्नर कैन सस्पेंड, रेमिट और कॉम्यूट अ डेथ सेंटेंस, मतलब डेथ सेंटेंस को वो बोलेगा 15 साल की सजा, डेथ सेंटेंस को मतलब फॉर्म चेंज हो सकता है, सस्पेंड, रेमिट, कॉम्यूट कर सकते हैं बट पार्डन नहीं कर सकता है गवर्नर। और जब मिलिट्री की बात आती है तो उसमें तो एक्सक्लूसिव प्रेसिडेंट ही है, गवर्नर के पास कोई पावर नहीं है। अभी जो डिस्कशन चल रहा है वो प्राइमरली इसमें सेंट्रल लॉ और स्टेट लॉ, इसमें डिस्कशन चल रहा है। अब यहाँ ये मैंने पूरा आर्टिकल ही लगा दिया है, बिकॉज दिस एंटायर आर्टिकल इज़ रियली गुड। प्राइमरली ये बात हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर रिजर्व कर दिया वेदर गवर्नर कैन रेफर द स्टेट गवर्नमेंट्स एडवाइस फॉर ग्रांटिंग रेमिशन, सी रेमिशन टू लाइफ कॉन्विक्ट्स ऑफ द प्रेसिडेंट फॉर अ डिसीजन। राज्य सरकार ने तमिलनाडु के गवर्नर को बोला इस केस में जो डेथ सेंटेंस है इसको आप रेमिशन में कन्वर्ट कर दो, तो तमिलनाडु के गवर्नर ने कहा कि इस मैटर को हम प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व कर रहे हैं। अब पूरा बात यही है कि ऐसा हो सकता है या नहीं, तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने रिकमेंड किया कि 7 कॉन्विक्ट्स हैं उसको रिलीज कर दो अंडर आर्टिकल 161 में जो गवर्नर की पावर है। गवर्नर ने रिकमेंडेशन पे एक्ट करने के बजाय उसको बोला मैं प्रेसिडेंट से पूछ के बताऊंगा। तो आर्ग्यूमेंट्स जो हैं वो यही है कि प्रेसिडेंट केवल आर्टिकल 72 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में कंसिडर अ क्लेम फॉर पार्डन और रेमिशन एंड नॉट द स्टेट गवर्नमेंट,
इफ द ऑफेंस इन्वॉल्व वॉज बेस्ड ऑन अ पार्लियामेंट्री लॉ. तो सी, जैसे यहाँ देखा ना, सेंट्रल लॉ में केवल प्रेसिडेंट लेता है, स्टेट लॉ में केवल गवर्नर होता है. 72 and 161. तो यही बात है यहाँ पे कि ये रिजर्व किया, ये कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं है. तो एक तरफ आर्ग्यूमेंट है कॉन्स्टिट्यूशनल है बिकॉज ये पार्लियामेंट लॉ था तो प्रेसिडेंट ही डिसीजन लेगा. दूसरी तरफ बात हो रही है कि गवर्नर को कॉम की एडवाइस से वर्क करना चाहिए स्टेट लेवल की. तो पार्डन पावर का स्कोप क्या है, प्रेसिडेंट गवर्नर दोनों के पास सोवरेन पावर है, मर्सी है, क्लेमेंसी पावर है 72 में. प्रेसिडेंट कैन ग्रांट पार्डन, रिप्राइव, रेस्पाइट, रेमिशन ऑफ पनिशमेंट दिस सेंटेंस कॉन्विक्टेड ऑफ एनी ऑफेंस इन ऑल केसेस. पनिशमेंट अगर बाय कोर्ट मार्शल है तब भी प्रेसिडेंट, सेम चीज़ रिपीट हुआ है, पनिशमेंट ऑफ सेंटेंसेस फॉर ऑफेंस अंडर यूनियन गवर्नमेंट के लॉ के अंदर है. तो प्रेसिडेंट पावर विल नॉट इन एनी वे अफेक्ट अ गवर्नर पावर टू कम्यूट अ डेथ सेंटेंस. अंडर आर्टिकल 161 क्या है, गवर्नर कैन ग्रांट पार्डन, रिप्राइव, रिस्पाइट और रेमिशन, पनिशमेंट, सस्पेंड, कम्यूट एनी वन कॉन्विक्टेड अंडर एनी लॉ मैटर जो स्टेट के एग्जीक्यूटिव पावर में. तो ये तो क्लैरिफाई यहाँ पे किया गया है. अब स्टैचुरी एंड कॉन्स्टिट्यूशनल पावर भी यहाँ पे दिया होता है, जैसे CRPC है, CRPC के बहुत सारे प्रोविजन हैं, जैसे अंडर सेक्शन 432 में है, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट में सस्पेंड और रिमिट अ सेंटेंस इन होल और इन पार्ट विद और विदाउट कंडीशंस. एट टाइम्स विदाउट गवर्नर भी सम टाइम्स जो गवर्नमेंट्स हैं वो कुछ चेंजेस, कुछ रिलीफ यहाँ पे प्रोवाइड कर सकती है विदाउट क्लेमेंसी बाय द गवर्नर और प्रेसिडेंट, गवर्नर स्पेशली. 433 में लिखा हुआ है कि अंडर सेक्शन एनी सेंटेंस कैन बी मे बी कॉम्यूटेड टू अ लेस वन बाय अ अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट. 435 बोलता है प्रिजनर हैड बीन सेंटेंस्ड इन अ केस इन्वेस्टिगेटेड बाय CBI. अब CBI मतलब सेंटर, एनी एजेंसी प्रोब द ऑफेंस अंडर सेंट्रल एक्ट. तो द स्टेट गवर्नमेंट कैन ऑर्डर सच रिलीज ओनली इन कंसल्टेशन विद द स्टेट गवर्नमेंट. सो व्हेन सेंटर इज इन्वॉल्व, सेंट्रल गवर्नमेंट का कंसल्टेशन इज रिक्वायर्ड. अब CRPC एक्ट जो है 72-161 में रेस्पेक्टिव गवर्नमेंट जो होते हैं, प्रेसिडेंट, गवर्नर, वो एक्चुअली खुद से भी नहीं होते. प्रेसिडेंट कॉम यूनियन गवर्नमेंट की, गवर्नर स्टेट गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट है उनकी एडवाइस से काम करते हैं, ये सब चीज़ें करते हैं. अब मारूराम केस आया, सेक्शन 432 सेक्शन 433 आर नॉट अ मैनिफेस्टेशन ऑफ 72-161 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बट सेपरेट दो सिमिलर पावर. मतलब क्या हो गया, एक तरफ तो 72-161 है प्रेसिडेंट गवर्नर का क्लेमेंसी, दूसरी तरफ स्टेट गवर्नमेंट के पास भी पावर है कि वो कम्यूट वगैरह कर सकती है सर्टेन केसेस को. तो इसकी वैलिडिटी जो है सेक्शन 433A CRPC की 78 में हुआ, कई बार जैसे 14 साल की सजा है उसको कम कर दिया गया, लाइक दैट. तो कोर्ट ने यह भी बोला, लाइफ सेंटेंस मेंट इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ अंटिल द लास्ट ब्रेथ अनलेस रेमिटेड बाय द गवर्नमेंट. मतलब पूरा उसको कम कर दिया, ड्यूरेशन कम कर दिया. तो ये प्रिंसिपल केहर सिंह केस में भी कंटिन्यू हुआ. तो ये डिक्लेयर कर दिया कि प्रेसिडेंट एंड गवर्नर डू नॉट इंडिपेंडेंटली एक्सरसाइज देयर पावर व्हेन डिस्पोजिंग ऑफ मर्सी पिटिशन, प्लीज और रेमिटेशन, बट केवल और केवल एडवाइस ऑफ द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट में. फिर आता है फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर राजीव गांधी जी के असैसिनेशन का केस. तो यहाँ बात है कि गवर्नर कम्यूट कर रहा है दिस सर्टेन थिंग को, और फिर वो यूनियन गवर्नमेंट बिकॉज CBI का भी इन्वेस्टिगेशन था तो कंसल्टेशन ज़रूरी है, ये यहाँ पे मुद्दा है. बाकी कुछ पॉलिटिसाइजेशन भी है यहाँ पे. सो द पॉइंट इज, पावर्स अगर हम देखें, आर्टिकल 72 में प्रेसिडेंट, आर्टिकल 161 में गवर्नर, 72 प्रेसिडेंट विद द हेल्प ऑफ यूनियन कॉम, 161 गवर्नर विद द हेल्प ऑफ स्टेट, दोनों सेंट्रल सब्जेक्ट एंड स्टेट सब्जेक्ट में विद रेस्पेक्ट अपने डिसीजंस दे सकते हैं. तो ये यहाँ पे बात है, अभी इसमें और ज़्यादा क्लैरिटी आएगा. सो लेट अस सी, इसको हम फिर से रिविजिट करेंगे. इस आर्टिकल को एक बार आप ज़रूर पढ़ के देखना, काफ़ी अच्छी यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग होगी. दिस इज़ द प्राइमरी रीज़न, बहुत सारी न्यूज़ होती है ना, मैं उसको फर्स्ट डे में इतना डिटेल में, वी जस्ट गेट फैमिलराइज, बिकॉज आई नो कपल ऑफ डेज में बहुत क्लैरिटी आने वाली है और एक ऐसा FAQ या डिटेल्ड सॉल्यूशन इसका यहाँ पे आएगा. न्यूज़पेपर में ऐसा होता है, हम देख रहे हैं रोज. सो इससे क्या होता है, डुप्लीसिटी बच जाती है हमारी, हम ज़्यादा एफिशिएंटली चीज़ों को कवर कर पाते हैं. दिस इज़ अ वेरी एफिशिएंट मेथड. और प्लस वी आर नॉट न्यूज़ पोर्टल कि हमें डे वन पे ही जजमेंट पास करना है, ब्रेकिंग न्यूज़ देना है. वी आर हियर टू लर्न. तो सही से समझना ज़्यादा ज़रूरी है बजाय ब्रेकिंग न्यूज़ करके ऐसा तुरंत उस पे जाने का, उससे टाइम बहुत सेव हो जाता है एक्चुअली. सो दिस इज़ पार्डन एंड रिमिशन, ये भी कलेक्शन आर्टिकल है, ये भी कलेक्शन आर्टिकल है, कॉल ऑफ कोर्ट भी कलेक्शन आर्टिकल, ये तीनों FAQ अच्छे से देखने.
Back to the Future for the Philippines, from lone MP to Prime Minister Ranil Wickremesinghe, the Milky Way's dark center Sagittarius A, with an Earth-sized researcher imaged the compact object in the galaxy. अभी जो देखा था हमने इवेंट होराइजन, इसने ये नया गैलेक्सी यहाँ पे देखा, कुछ 2700,000 लाइट ईयर दूर है ये. रूबल ट्रेड लंका क्राइसिस, एड टी एक्सपोर्ट्स, यंगर दिस लग्जरी कार्स, फ्यूचर रिटेल्स, इंडियन चिल्ड्रन यंगेस्ट टू रीच मोबाइल मैच्योरिटी. सी, अभी जो नए बच्चे आ रहे हैं दे आर लाइक अमेजिंग, इतना ज़्यादा टैक्स सेवी हो रहे हैं. बट इसका साइड इफेक्ट भी है कि एक तो आई साइट, प्लस टू मच ऑफ इंटरनेट इज़ नॉट गुड, टू मच ऑफ स्क्रीन टाइम इज़ नॉट गुड. जो बॉडी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, साइकोलॉजी एट्सेट्रा, इसमें इट इज़ नॉट एट ऑल राइट. सो पेरेंट सुपरविजन होना बहुत ज़रूरी है. देन दिस इज़ स्पोर्ट्स एंड दिस इज़ ब्लास्ट ऑफ अ मील. जब अक्सर पुराने टाइम पे घड़ी वगैरह नहीं होती थी तो कॉल्स के थ्रू इस तरीके से, जैसे ये एक है यहाँ पे सहरी और इफ्तार के लिए ऐसे कैनन फायर किया जाता है जस्ट टू कोऑर्डिनेट सिंक विद टाइम. ओके, सो दिस इज़ द हिंदू न्यूज़पेपर एंड दिस इज़ द दीज आर द नोट्स. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. टेक केयर, स्टडी वेल एंड बी सेफ.